हेलो दोस्त। आरआरबी एनटीपीसी का रिजल्ट 13वीं आरआरबी का आ चुका है। तो एक अच्छी न्यूज है, कह सकते हैं 30 आरआरबी मान सकते हैं। 13 रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट स्लो हो गया है और लेवल 5 का रिजल्ट पे असर पड़ेगा। पिछले वीक में टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट शुरुआत में अच्छे हुए थे, उसके बाद पूरे वीक ऐसे ही निकल गया, जिसमें करीब 7 से 8 आरआरबी का भी पैनल आया है, मतलब रिजल्ट आया है टाइपिंग टेस्ट का, जो बहुत कम स्लो प्रोसेस है। और केवल 2 आरआरबी का लेवल 5 का रिजल्ट आया है, उसमें से भी सिलीगुड़ी का आधी, केवल गुड्स गार्ड्स का आया है सिलीगुड़ी में, और आपकी चेन्नई का आया है डिटेल। तो देखते हैं, इसको तेज करना चाहिए रेलवे को, बीच बीच में स्लो हो जा रहा है प्रोसेस। तो अभी जो रिजल्ट आया है उसके बारे में बात करेंगे। तो वो आया है आपका चेन्नई का, और कौन कौन से आरआरबी का भी आ चुका है। तो यहाँ पे देखिएगा, आपको लगेगा गुवाहाटी, चेन्नई, सिलीगुड़ी, उसके बाद आपका रांची, चंडीगढ़, भुवनेश्वर, मंगलुरु, सिकंदराबाद, बिलासपुर, जम्मू, मालदा, भोपाल और त्रिवेंद्रम का लेवल 6 का पैनल आ गया है। लेवल 5 में बात करेंगे तो लेवल 5 में चेन्नई का बता ही दिए, और सिलीगुड़ी का केवल गुड गार्ड्स का। कुछ आरआरबी में डीबी की भी स्टेटस चल रही है, जो आप इस पोस्ट पे पढ़ जाके पढ़ सकते हैं www.railwaylive.com पे। लेकिन जो जम्मू का डाटा है, वो कुछ लोग का डिमांड था कि उसको अपडेट कर दे, तो अपडेट कर दिया हूँ। अपडेट करने के बाद यहाँ पे पीडीएफ वाले सेक्शन में यहाँ पे पीडीएफ अपलोड कर दिया हूँ। यहाँ से आप अगर चाहते हैं कि पीडीएफ के रूप में जाए तो पीडीएफ आप यहाँ से ले सकते हैं, लेकिन चलेंगे उससे पहले जम्मू की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ से हम 1 मिनट, यहाँ से जम्मू का आना पड़ेगा। 1 मिनट यहाँ से ले लेते हैं आरआरबी जम्मू का। तो आरआरबी हम जम्मू में चलेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा रिजल्ट, फ्रंट पेज पे ही दिखेगा, पहला ही रिजल्ट है जो आपका पार्ट पैनल के रूप में दिया है। कितना पोस्ट बचा है इसकी एनालिसिस कर लेंगे, उससे पहले हम पीडीएफ देख लेते हैं पीडीएफ में कैसा है डिटेल। तो कैंडिडेट का बधाई, और कैंडिडेट को बधाई 2 कॉमर्शियल अप्रेंटिस के लिए, बाकी 299 कैंडिडेट स्टेशन मास्टर के लिए लेवल 6 में। तो सबको बधाई। पूरे पैनल को देखेंगे तो एक एक करके नीचे आते जाएगा, और जिनका जिनका नाम है आप देख लीजिए अपना नाम, मेरा कितने नंबर सीरियल पर है और कहाँ पे है। ये मेरिट वाइज नहीं है, केवल सीरियल है। आगे की पुरवाई आगे से की जाएगी, आपकी डिवीजन से ज्वाइनिंग आएगी, या हेडक्वार्टर बड़ौदा हाउस न्यू दिल्ली से आपकी ज्वाइनिंग वगैरह प्रोसेस आएगा, उनको भेजा गया है फाइल, वहाँ से आगे प्रोसेस होगा। बाकी अभी कुछ कैंडिडेट का कितने पोस्ट खाली है सेकंड राउंड के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या सेकंड राउंड के पैनल के लिए, वो मिलेगा हमें पीडीएफ से डिटेल। तो पीडीएफ निकाल लेते हैं थोड़ा, पीडीएफ को वो जम्मू का खोलेंगे, जम्मू का पीडीएफ यहाँ से ओपन करेंगे। जम्मू का पीडीएफ में हमें लेवल 6 में कॉमर्शियल अप्रेंटिस की 2 ही पोस्ट थी, दोनों भर गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 322 कैंडिडेट को लेना था स्टेशन मास्टर में, 299 रिजल्ट है, यानी करीब करीब 23 पोस्ट और बच्चे हैं। 299 रिजल्ट का क्वालिफिकेशन अगर कम्युनिटी वाइज देखेंगे कि कौन से कैंडिडेट किस में क्वालिफाई किए हैं, तो 31 यूआर के पोस्ट के अगेंस्ट 29 पोस्ट में आ गए हैं यूआर वाले, 2 पोस्ट खाली है। 48 एससी का था, उसमें से 45 आ गए, 3 खाली है। 25 पोस्ट लेने थे आपके एसटी कम्युनिटी से, 22 लाख लिए, 3 खाली है। 166 लेने थे ओबीसी से, 154 ले लिए, 12 खाली है। 52 ईडब्ल्यूएस से लेने थे, 49 ले लिए, 3 खाली है। इंक्लूडिंग ए कम्युनिटी में यूआर और ओबीसी और एसटी एसटी में जो यूआर में क्वालिफाई है उनके लिए है। अब यहाँ पे सवाल उठेगा कि आपको क्वालिफाई कितने किए हैं, तो वो तो पता ही है, यहाँ पे हमें पहले ही बता दिया है 80 कैंडिडेट यूआर में क्वालिफाई किए हैं, क्योंकि पोस्ट स्टेशन मास्टर की यहाँ टोटल 86 था और 186 कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। उसी तरह हर कम्युनिटी का अलग अलग इस पीडीएफ में मैंने निकाल के बताया था कि 35 कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस का है, 52 लोग क्वालिफाई किए, तो 17 कैंडिडेट यूआर में गए, एससी एसटी से एक एक कैंडिडेट गए, ये सारा यूआर में, यानी 99 सीट यूआर का कब्जा किसने किया, तो ये कम्युनिटी से कैंडिडेट से, उसमें 80 ओबीसी वाले, 17 ईडब्ल्यूएस के, एक एसटी के, एक ओबीसी एससी कम्युनिटी के कैंडिडेट ने क्वालिफाई कर लिया। तो ये पूरा डिटेल है। उसी तरह नीचे देखेंगे लेवल 5 का है, तो लेवल 5 का भी यहाँ रिजल्ट नहीं आया है, हालांकि टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट आरआरबी जम्मू में आ गया है, लेकिन उसके आगे की कार्रवाई नहीं हुई है। तो टाइपिंग टेस्ट स्लो होना मतलब सीधी सी बात आप समझ सकते हैं कि जैसे ही टाइपिंग टेस्ट स्लो हो रहा है, उसमें लेवल 5 का रिजल्ट डिले हो रहा है। थैंक यू, धन्यवाद।